रुको रुको सर, कहाँ जा रहे हो? नज़ारा देखो, वाटरफॉल देखो, मन खुश हुआ ना? हुआ ना? ओह, आपने भी देखना है तो आपको सबसे पहले आना पड़ेगा धर्मशाला। धर्मशाला से आपको ड्राइविंग करनी पड़ेगी वो वैली खूबसूरत नज़ारे देखते देखते आपको करना पड़ेगा थोड़ा सा ट्रैक है 2-3 किलोमीटर का, और फिर आप पहुंच जाओगे अपनी खूबसूरत डेस्टिनेशन खबरू वाटरफॉल। आपने भी घूमना है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और हमें बताइए। थैंक यू वेरी मच। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।